मैं डॉक्टर पंकज करन कैलिफोर्निया से बोल रहा हूँ। मैं बोर्ड सर्टिफाइड इंटर्निस्ट हूँ। यहाँ करीब 30 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। ये जो वीडियो है ये खर्राटे और नींद और खर्राटे का असली रिश्ता क्या है इसके बारे में है। क्या आपको या आपके किसी प्रियजन को सोते समय खर्राटे आते हैं? बहुत से लोग सोचते हैं कि खर्राटे सिर्फ एक शोर है, लेकिन असलियत में ये आपकी नींद और सेहत के लिए बड़ा खतरा हो सकता है। आज हम समझेंगे कि खर्राटे और नींद का रिश्ता क्या है और इसे हल्के में क्यों नहीं लेना चाहिए। सोते समय जब हमारी नाक और गले की मांसपेशियां रिलैक्स हो जाती हैं तो हवा का रास्ता संकरा हो जाता है। इस कारण हवा को निकलने में रुकावट आती है और गले से का जो टिश्यू है वो वाइब्रेट करने लगता है, वो हिलने लगता है। यही आवाज़ खर्राटे के रूप में सुनाई देती है। मोटापा, शराब, धूम्रपान, नाक बंद होना एलर्जी की वजह से या नेजल ऑब्स्ट्रक्शन जो होता है, हड्डी अगर टूटा वगैरह हुआ पहले से उसके वजह से, चाहे वाल्व जो होता है वो काम नहीं कर रहा है उसके वजह से, या सोने की गलत पोजीशन है उसके वजह से, ये सब कारणें आपको खर्राटे का शिकार बना सकती है। खर्राटे और नींद का क्या रिश्ता है? लगातार खर्राटे आपकी नींद की क्वालिटी खराब कर देते हैं। ये एक स्लीप एपनिया का संकेत भी हो सकता है, जिसमें कुछ सेकंड के लिए सांस रुक जाता है और व्यक्ति अचानक झटके से सांस लेता है। परिणाम स्वरूप नींद बार बार खुलती है, टूटती है, गहरी नींद कभी मिलती नहीं, सुबह उठने पर थकान लगता है और सिर दर्द भी होता है। दिन भर नींद आता है और चिड़चिड़ापन होता है। लंबे समय में यह हाई ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, हार्ट अटैक और स्ट्रोक के खतरे को कई गुना बढ़ा देता है। कब लेना चाहिए खर्राटे को सीरियसली? अगर खर्राटे के साथ ये लक्षण हो तो तुरंत डॉक्टर से मिलें। रात में सांस रुकना, सुबह सिर दर्द, अत्यधिक दिन में नींद आना और ब्लड प्रेशर का कंट्रोल नहीं होना। बच्चों में भी खर्राटे और सांस रुकना पढ़ाई, ध्यान और ग्रोथ को प्रभावित कर सकता है। क्या समाधान है, क्या रोकथाम है? वजन कम करें, नियमित रूप से व्यायाम करें, शराब और धूम्रपान से बचें, साइड में सोने की आदत डालें, पीठ के बल ना सोएं। आपको अगर नाक में एलर्जी का प्रॉब्लम है तो उसके दवा लें और उसको ठीक करें। और गंभीर मामलों में पॉलीसोमनोग्राफी, स्लीप स्टडी और होम स्लीप टेस्ट करना पड़ सकता है और साथ में सीपैप मशीन की भी ज़रूरत पड़ सकती है। तो दोस्तों, खर्राटे सिर्फ एक आवाज़ नहीं बल्कि नींद और सेहत दोनों के लिए चेतावनी का संकेत है। सही समय पर जांच और इलाज करा के आप अपनी नींद की क्वालिटी और लाइफ दोनों को बेहतर बना सकते हैं। आपको अगर मेरा YouTube चैनल पसंद आया, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को फॉरवर्ड करें और फिर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।